हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, राधे राधे। माय डियर पेरेंट्स, आज मैं अपनी वीडियो में वही जो कि आप सभी जानते हैं संडे कमेंट के बारे में बताऊंगी, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस के मैं आंसर हमेशा कोशिश करती हूँ आपको इमीडिएटली दे दूँ या फिर आपको संडे कमेंट के थ्रू दूँ। ठीक है, तो मोस्टली जो फ्राइडे, सैटरडे और संडे में कुछ जो भी कमेंट्स होते हैं मॉर्निंग के, वो मैं आपको संडे वाले दिन ही देने की उनका रिप्लाई देने की कोशिश करती हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आपने क्वेश्चन नहीं भी पूछा तब भी इस वीडियो को देखिए, क्योंकि हो सकता है आपके बेबी से रिलेटेड भी इसमें कुछ इम्पोर्टेंट आपके लिए मिल जाए। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए। तो मैं शुरू करती हूँ बिना टाइम वेस्ट करते हुए, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, इसमें रिप्लाई करने होते हैं। सबसे पहले जो मुझे क्वेश्चन किया है वो है मयंक राज का। उन्होंने मुझे पूछा, मैम मेरा लड़का 45 डेज़ का है और उसका खांसी सर्दी कफ हो गया है, प्लीज़ बताइए। तो देखिए डियर, अगर बच्चे को सर्दी खांसी कफ है, छोटा बच्चा है, जैसा कि आपने इसमें मेंशन किया 45 डेज़ का है, बहुत छोटा है, और इस सिचुएशन में आप जैसे कि देश के हालात हैं, आप बच्चे को बाहर भी नहीं लेके जा सकते हैं। ठीक है, तो आप एक काम करिए कि बच्चे को कोई भी चीज़ खिलाने पिलाने वाली मत दीजिएगा। जैसे किसी ने आपको रेमेडी बता दी कि आप बच्चे को ये खिला दीजिए, बच्चे की तबीयत और बिगड़ जाएगी, क्योंकि 45 डेज़ का है, कुछ भी डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, ना ही उतनी कैपेसिटी है उसके अंदर, और ना ही वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि कुछ भी चीज़ को डाइजेस्ट कर ले। तो आप खिलाने में या पिलाने में सिर्फ और सिर्फ माँ की फीड दें। ठीक है, मदर फीड के अलावा कुछ दूसरी चीज़ ना दें। इसके अलावा आप लगाने के लिए क्या कर सकते हैं कि आपके यहाँ सरसों का तेल तो होगा ही, सरसों के तेल में लहसुन की कलियाँ अच्छे से भून लें, या फिर आपके घर में अगर कैस्टर ऑयल है तो वो ले लें, या फिर आपके घर में बादाम ऑयल है तो वो ले लें। ये तीनों में से कोई एक चीज़ ले लें, सरसों का तेल, बादाम का तेल या फिर कैस्टर ऑयल। बच्चे की डेली आप हल्के, क्योंकि बहुत छोटा बच्चा है, हल्के से आप धीरे धीरे हाथों से चेस्ट की मसाज करें, यहाँ से धीरे धीरे ले जाएं, हल्के हल्के हाथों से मसाज करें, बैक की मसाज करें, और बच्चे को अच्छे से कोई सूती उसका कपड़ा हो, कॉटन क्लॉथ हो, उससे बच्चे को रैप कर दें, जिससे कि हवा उसको ना लगे। कोशिश करें ये आप रात में ज़्यादा करें। अगर दिन में बच्चा क्योंकि बाहर खेलेगा करेगा तो दिन में अवॉइड कर दें। रात में जब बच्चा सो रहा है, सोते टाइम ये ज़रूर करें, हवा ना लगने दें। ठीक है, अजवाइन की आप पोटली ले लें, अजवाइन को अच्छे से गर्म करके उसे उसकी एक पोटली बना लें, और उस अजवाइन की पोटली को हल्का सा ठंडा हो जाने दें, और उससे भी उसकी हल्की हल्की आप सिकाई कर सकते हैं पूरे चेस्ट की। तो उसको खांसी में भी राहत होगी, और जो कफ जम गया है वो भी बच्चे का निकल जाएगा। और उसी अजवाइन की पोटली को आप हल्की हल्की धीरे से बच्चे को सूंघा भी सकते हैं, ताकि अगर उसकी नोज़ बंद है तो वो भी साफ़ हो जाएगी। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं ऐसे, बिल्कुल मत घबराइए, बच्चा ठीक हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है शिवाली सक्सेना। मैम मेरा बेबी प्रीमेच्योर हुआ है, उसकी ग्रोथ कैसे डेवलप करूं, बहुत कमज़ोर है मेरा बेबी बॉय। डियर, बिल्कुल भी मत घबराइए, आपके बच्चे की ग्रोथ आपके हाथ में है। ठीक है, देखिए प्रीमेच्योर बेबी होते हैं ना, वो ठीक से डेवलप नहीं होते, वो स्किन हो चाहे इंटरनल ऑर्गन हो, बहुत सारी चीज़ को लेके इश्यूज़ रहता है। अक्सर बच्चे 7वें महीने में जो पैदा हो जाते हैं, कोई किसी बच्चे की 6वें महीने में भी डिलीवरी हो जाती है, बहुत रिस्क पर वो बच्चे पैदा होते हैं। तो अगर ऐसा कुछ हुआ है तो आप अपना दूध पिलाएं। ठीक है, इतने छोटे बच्चे को आप फार्मूला मिल्क या बफेलो मिल्क या किसी भी पेट एनिमल का मिल्क मत दीजिएगा, क्योंकि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। जो प्रीमेच्योर बेबी होते हैं उनके लिए डॉक्टर काऊ का दूध सजेस्ट करते हैं। हालांकि काऊ का दूध भी बच्चे के लिए नुकसानदायक होता है, एलर्जी हो जाती है, हरी पॉटी आना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन क्योंकि बच्चा प्रीमेच्योर है और काऊ का जो मिल्क होता है वो बहुत हल्का होता है, बच्चा आराम से उसे डाइजेस्ट कर लेता है, तो उसके लिए वो बेटर रहता है। अक्सर डॉक्टर प्रीमेच्योर बेबी के लिए काऊ मिल्क ही सजेस्ट करते हैं, ताकि वो उसे ईजी डाइजेस्ट कर ले। ठीक है, तो आप काऊ मिल्क दे सकती हैं, अपना मिल्क पिलाइए जितना हो सकता है। अगर आप अपना फीड कंप्लीट कर पा रहे हो तो आप अपना ही दूध पिलाइए। अगर आपको ऐसा लग रहा है बच्चा भूखा रह जाता है तो आप काऊ मिल्क दे सकती हैं, और कोई दूध अभी मत ही दीजिएगा, बच्चा बिल्कुल डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, उसे दस्त लग जाएंगे और वो वीक हो जाएगा। साथ जब भी आप फ्री होती हैं तो आप अपने बच्चे की स्किन को अपने स्किन से टच करके रखें,
अपने सीने से लगा के रखें। जितना टच करके आप उसको खूब टाइम दीजिए। जब भी आपको टाइम मिलता है अपने सीने पर लिटा कर ही सुलाइए, या खिला रही हैं तो उसे सीने पर लगा लीजिए। अपने अब जो आपके हस्बैंड हैं उनसे भी ये करने के लिए बोलिए, तो आपका बच्चा जल्दी से जल्दी उसके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं और जो स्किन है ऑल ओवर उसका बॉडी का डेवलप बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, कंगारू मदर केयर। प्लीज़ आई बटन पर क्लिक करके उसको आप ज़रूर देख लें, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राधा फौजदार, मैम मेरे बेबी को कफ की ज़्यादा प्रॉब्लम है, मैं उसके लिए क्या करूँ प्लीज़ बताएं। ठीक है, तो अभी देखिए राधा, हेलो हाउ आर यू। अभी मैंने जस्ट मयंक करके एक हैं जो हमारी सब्सक्राइबर हैं, उनको मैंने सेम अभी रिप्लाई किया है। तो आप वैसे ही करें। कफ़ की दिक्कत है तो आपको वही बादाम ऑयल, कैस्टर ऑयल या फिर सरसों के तेल में लहसुन की कलियां अच्छे से डालकर भूनकर उस तेल को तैयार कर लें। और अगर इन तीनों में से कोई भी तेल है, उस तेल से बच्चे की चेस्ट की, पैरों की, बैक की अच्छे से मसाज कर दें। अजवाइन की पोटली बना लें, हल्की से अजवाइन गर्म करके उसकी पोटली बनाएं और उससे भी बच्चे की हल्की हल्की गर्म हो, उससे उसकी चेस्ट की सिकाई भी कर दें तो कफ उसका निकल जाएगा। और उसी पोटली को आप उसको सुखा भी सकती हैं। अभी मैंने जस्ट सबसे पहले कमेंट का रिप्लाई सेम दिया है, तो आप वो टिप फॉलो कर सकती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हेलो मैम, मेरी बेबी अभी 6 मंथ, किसी के उसका सिल्क में अभी डार्क हो रहा है, बर्थ के समय फेयर था बहुत, अभी मीन्स आपने बोला है कि मैम 6 मंथ की आपकी बेबी है, उसकी स्किन अभी डार्क हो रही है, बर्थ के समय फेयर थी बहुत, अभी उसके यूज़ करने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मीन्स आपने ये कमेंट किया है कि आपका 6 महीने का बच्चा है और उसकी स्किन डार्क हो रही है, और जो सॉल्यूशन मैंने बताया है ग्लिसरीन, नींबू और गुलाब जल वाला, वो आप उसको लेकर थोड़ी सी कन्फ्यूज है कि मैम ये काम करेगा या नहीं करेगा। देखिए डियर, मैं बहुत क्लियरली बता दे रही हूँ कि हर बच्चे की स्किन अलग होती है। छोटे बच्चों का कलर चेंज होता रहता है, ऐसा नहीं पर्टिकुलर अगर वो काला है तो काला ही रहेगा, हल्का फुल्का बच्चे का कलर चेंज होता रहता है। लेकिन जो आप जो ये सॉल्यूशन यूज़ कर रहे हो, मैं 100% तो नहीं कहूँगी, लेकिन 99% ये ज़रूर वर्क करेगा। आप ज़रूर यूज़ करके देखें, लेकिन कोई एक रेमेडी अप्लाई, ये नहीं कि आज आपने एक हफ्ते ये रेमेडी यूज़ कर ली, फिर अगले हफ्ते आपने सेकंड रेमेडी यूज़ कर ली, कोई भी असर नहीं करेगी। पर्टिकुलर कोई एक रेमेडी आप को अच्छे से होल्ड करें और उसी को आप महीने 3 महीने 4 महीने उसको यूज़ करके देखें, बच्चे के स्किन में फ़र्क दिखेगा। बेटर रिजल्ट के लिए आप नाइट में अप्लाई करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो आप नाइट में बच्चे के लगा के छोड़ दें ऑल ओवर नाइट, फिर मॉर्निंग में आप हल्के गुनगुने पानी से स्किन पर से वो चीज़ निकाल दें, ठीक है। तो ये इसके अलावा एक और वीडियो है बच्चे का कलर फेयर करने के लिए, उसमें भी मैंने बहुत सारी अच्छी अच्छी रेमेडीज़ बता रखी हैं जो कि काफ़ी यूज़फुल हैं। आप उनमें से भी ट्राई कर सकते हैं। आप चाहें तो आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकती हैं। और इस वीडियो के माध्यम से भी मैंने काफ़ी चीज़ें आपको बताने की कोशिश करी हैं, तो इसमें से भी आप यूज़ कर सकती हैं। लेकिन कोई एक रेमेडी को होल्ड करिए और इसे कंटिन्यू करके देखिए असर होता है कि नहीं होता है। अगर बच्चे को कोई रैसेस या दाने रेड कलर के आपको स्किन पर दिखाई दें यूज़ करने के बाद, तो इमीडिएटली उसको आप स्किप कर दें, उसे कंटिन्यू ना करें, क्योंकि दिक्कत हो सकती है। क्योंकि हर बच्चे की स्किन अलग होती है, ना जाने वो उसको सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसलिए बिल्कुल स्किप कर दें। कैसे कैसे बनाना है, कितनी अमाउंट में बनाना है, ये भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो उसका भी आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकती हैं। पूरी डिटेल में मैंने वो बनाने का भी प्रोसेस बता रखा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है पीयू पाल, दी मेरा बेटा Feb 10 को हुआ है, 10 फरवरी को हुआ है, उसको हॉस्पिटल में टीका दिया था, लेकिन उस वक्त टीका दिख नहीं रहा था। अब मेरा बेटा 1 महीना कंप्लीट हो गया है और उसको टीका दिख रहा है, लेकिन वो हल्का सा पका हुआ दिख रहा है, क्या कोई खतरे की बात है? डियर देखिए, जब भी बच्चे को वैक्सीन लगती है तो वैक्सीन वाली जगह पर हमें बच्चे को ज़रूर शिकायत करनी चाहिए। शिकायत करनी है या नहीं करनी है, ये डॉक्टर हमें हर टीके पर आप पूछ कर आइए वैक्सीनेशन पे कि मैम इस पर शिकायत करनी है, तो वो बोल देंगे हाँ, क्योंकि कुछ जो वैक्सीन होते हैं हैवी होते हैं, वो बच्चों को बहुत परेशान कर देते हैं, ठीक है। और कुछ वैक्सीन ऐसे होते हैं कि वो बच्चा 1 या 2 दिन में बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, ठीक है।
तो आपको अगर बच्चे का टीका अब दिखाई दे रहा है और हल्का पका हुआ सा, तो प्लीज़ मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि अभी बिल्कुल उसको टच ना करें, ठीक है, उसे नॉर्मल रहने दें। अगर कहीं गांठ सी दिख रही है आपको, तो आप आइस क्यूब लेके कॉटन के 2-3 फोल्ड कर लें, कॉटन के कपड़े के 2-3 फोल्ड कर लें और उसमें आइस क्यूब रख के हल्का हल्का वहाँ पे आप सिकाई कर सकती हैं, क्योंकि गांठ जब बच्चे की रह जाती है तो वो पक जाती है। वैक्सीन लगवाने के बाद आपको तब तक सिकाई करते रहना चाहिए तब तक कि वो गांठ घुल ना जाए। और हर वैक्सीन पर आपको अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए कि इसमें आपको बच्चे को पिलाना क्या है, अगर तबीयत ख़राब हो जाती है तो बुखार आता है तो क्या देना है, इसकी सिकाई करनी है या नहीं करनी, क्योंकि किसी किसी वैक्सीन में आराम से वो गांठ घुल जाती है, गांठ नहीं पड़ती है, लेकिन कोई कोई गांठ छोड़ जाती है, जिसके लिए आपको काफ़ी हफ्ते 2 हफ्ते तक सिकाई करनी पड़ती है आइस क्यूब से। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि प्लीज़ ऐसे कि ऐसे उसे छोड़ दें, ज़्यादा टच ना करें। अगर नियरेस्ट कोई डॉक्टर है जहाँ आप पॉसिबल है जा सकते हो तो एक बार पूछ के ज़रूर आ जाएं, अदरवाइज़ आप कुछ नहीं करें, उसे नेचुरल ऐसे ही रहने दें, अपने आप वो ठीक हो जाएगा। क्योंकि असर थोड़ा हो सकता है अब दिख रहा हो उसका, तो आप इतना कर सकते हैं कि आइस क्यूब को 3-4 फोल्ड करके कपड़े में, बच्चे को ज़्यादा ठंड ना लगे कि जुकाम भी हो सकता है, ठीक है, मौसम ख़राब चल रहा है आजकल, तो 3-4 फोल्ड करके हल्की हल्की उसकी सिकाई कर दे। 5-5 मिनट करें, ज़्यादा नहीं, दिन में 3-4 बार कर दे 5-5 मिनट, ताकि बच्चे को भी सर्दी नहीं लगेगी और उसको भी वहाँ आराम मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है श्वेता मंडल। हेलो श्वेता मंडल। हेलो दीदी, मेरा बेटा 1 मंथ का है और उसे डकार बहुत देर में आती है या आती ही नहीं और फिर वो दूध बाहर निकाल देता है, इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। देखिए मैं आपको बता दूं, छोटे बच्चे जो होते हैं, जैसे आप 1 महीने से लेकर 3-4 महीने तक की बात कर रही हूँ, वो जो भी दूध पीते हैं बहुत इजीली उनको डाइजेस्ट हो जाता है। छोटा सा पेट होता है उनका, जल्दी भर जाएगा और बहुत जल्दी डाइजेस्ट भी कर लेंगे और घंटे भर में रोना उनका स्टार्ट हो जाएगा। कुछ बच्चे जब दूध पीते हैं तो आप सभी जानते हैं कि दूध के साथ अगर हवा बच्चा निगल लेता है, हमारे फीड करते समय भी बच्चा हवा निगल लेता है और आप बॉटल से फीड करा रहे हो तब भी बच्चा हवा निगल लेता है, तो वो जब अंदर हवा चली जाती है तो वो दूध को बाहर निकाल देती है, डाइजेस्ट नहीं होने देती है। या फिर बच्चा ओवर फीड कर लेता है, भूख के मारे जल्दी जल्दी फीड कर लेता है, तब भी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि बच्चा दूध बाहर निकाल देता है, ठीक है। तो आपको यही करना है कि बच्चे को थोड़ा थोड़ा ही दूध पिलाएं। ऐसा नहीं है कि भूखा भी ना रहे और बहुत ज़्यादा ओवर फीड भी ना कर ले, ठीक है, थोड़ा थोड़ा पिलाएं, लेकिन कई बार पिला दें, नो प्रॉब्लम, थोड़ा ही पिलाएं। फिर उसके बाद आप आधे घंटे तक, चाहे उसको डकार आए चाहे ना आए, आप आधे घंटे तक उसकी पीठ को आप कंधे पर लगाकर उसको इस तरह से थपथपाती रहें। उसको इमीडिएटली ना बैठने दें ना लेटने दें, कुछ भी मत करें। आपने इमीडिएटली बच्चे को लेटा दिया या कुछ भी कर दिया तो बच्चा डेफिनेटली बाहर निकाल देगा, क्योंकि छोटे बच्चों में ये दिक्कत रहती है, वो किसी भी चीज़ को बहुत जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर पाती हैं, ठीक है, क्योंकि उनका पाचन तंत्र इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, ओके। और ये कॉमन प्रॉब्लम है, ठीक हो जाएगी, जैसे जैसे बच्चे की कैपेसिटी बढ़ने लगेगी वो आराम से डाइजेस्ट कर लेगा, लेकिन इन बातों को आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनीषा माथुरिया। हेलो मनीषा, गर्मी के मौसम में मैं मस्टर्ड ऑयल में लहसुन एंड अजवाइन डाल के मालिश कर सकते हैं 2 मंथ के बच्चे को सर्दी एंड कफ में। तो डियर, जैसे मैं सरसों के तेल को मैंने वैसे मालिश के लिए मैंने कम प्रीफर किया है, क्योंकि ये स्किन आप क्योंकि इतना अच्छा मस्टर्ड ऑयल नहीं आ रहा है, लेकिन सर्दी खांसी कफ है बच्चे को तब आप यूज़ कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप कहो कि रेगुलर बेस में तो अवॉइड कर दीजिएगा। रेगुलर बेस में आप इस टाइम जैतून का तेल यूज़ कर लीजिए, अच्छा है, बादाम का तेल भी यूज़ कर सकती हैं, या और भी बहुत सारे डाबर लाल तेल हैं मालिश के, वो भी आप यूज़ कर सकती हैं, अच्छे हैं। बच्चे की मालिश अच्छी होनी चाहिए, जैतून का तेल बेस्ट है, वो भी बच्चे का कलर फेयर करता है और मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। लेकिन यहाँ कंडीशन आ रही है कि आपके बच्चे को कफ है, सर्दी है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, बेटर है, बहुत अच्छा है, इससे बच्चे का सारा कफ निकल जाएगा पॉटी के थ्रू, तो अब बिल्कुल आप इसको यूज़ कर लीजिए, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हशमुख रावल। हेलो हशमुख, आपने क्वेश्चन किया है मेरी बेटी 9 मंथ स्टार्ट कर चुकी है दीदी, वो अपना कान बार बार खींचती रहती है, अभी लॉकडाउन की वजह से डॉक्टर के पास भी नहीं जा सकती, प्लीज़ घर पर क्या काम करें। देखिए
क्योंकि मैंने अभी इसमें आपको रिप्लाई कर दिया है, क्योंकि आपने पूछा था इसलिए मैंने इसको फटाफट रिप्लाई कर दिया। लेकिन मैं इसको अब डिटेल में बता दूं कि बच्चे के कान में 1-1.5 साल तक तेल डालना ही नहीं है, कम डालना है। बहुत ही जब आपको दिक्कत दिख रही है, और जैसे कि अब सिचुएशन है लॉकडाउन की, तो आपने मुझसे पूछा, तो आप बिल्कुल अवॉइड करें पहले तो ऑयल डालना। कुछ लोगों की, जो हमारी दादी नानियाँ बोलते हैं कि कानों में तेल डाल दिया करो, वो इन्फेक्शन और क्रिएट करती हैं। ठीक है, बच्चे के नेचुरल ईयर रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब दिक्कत हो गई है, वो बार बार कान खींच रही है। अगर कान में से कुछ बह रहा है, कुछ लिक्विड सा निकल रहा है, तो आप कुछ मत डालिए, सिर्फ हल्का कोई कॉटन का कपड़ा लेके उसे पोंछते रहें। ठीक है, पोंछते रहें, और एक बॉल लीजिए, उसमें पानी गर्म करके कॉटन का कपड़ा निचोड़ के उसके कान के ऊपर रख दीजिए, और उसको उसकी जो नमी है वो सब सूख जाएगी। ठीक है, अगर कान बह रहा है तो ऐसा कर सकती हैं। लेकिन खुजाती है, खींचती है, तो हो सकता है उसको कुछ प्रॉब्लम हो रही हो। कभी कभी जो अंदर वो जम जाता है, हमें उसको ईयर वैक्स बोलते हैं, वो जम जाती है, तब भी बच्चों को खुजली होने लगती है, या कान ऊपर तक ईयर वैक्स से भर जाता है, तब भी बच्चे को इरिटेशन होती है। तो ऐसी कंडीशन में आप, जो मैंने बताया है, सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करें, लहसुन की कलियां डाल के भून लें, और ठंडा हो जाए हल्का सा, तो उसकी 1 या 2 बूंद आप डाल दीजिए, एक दिन छोड़ के। 2 या 3 दिन करिए ऐसा, उसको आराम मिल जाएगा। लेकिन फिर बाद में ऐसा कंटिन्यू मत करिएगा। लॉकडाउन खुल जाए तो एक बार डॉक्टर को बच्चे को ज़रूर चेक करा लें। अगर बहुत एक्सेस में ईयर वैक्स है, या किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है, या कुछ भी है, तो जो डॉक्टर है अपने तरीके से उसको क्लीन कर देते हैं। लेकिन प्लीज़ आप उसको मत टच करिएगा, ओके? नहीं तो बच्चे के कान बहुत सेंसिटिव होते हैं, इवन ऑल ओवर जो बेबी सेंसिटिव होते हैं, तो हम कुछ भी एक्सपेरिमेंट उनके साथ नहीं कर सकते, ओके? नेक्स्ट क्वेश्चन है समीर खान, मैम आपने मेरे रिप्लाई नहीं दिया। देखिए डियर, आपका क्वेश्चन मुझे नहीं मिला, मैंने बहुत सर्च किया है। आपने मुझे ये क्वेश्चन किया है कि मैम आपने मेरे रिप्लाई नहीं दिया, क्यों? मैम आप जब वीडियो बनाती हो तो रिप्लाई भी दी जा करिए। डियर आई एम वेरी सॉरी, मुझे नहीं मिला आपका, ये इसीलिए मैंने इस वीडियो में डाला है। अगर आप मुझे बस दोबारा से एक क्वेश्चन कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, मैं देख लूँगी आपके नाम से कि हाँ आपने मुझे क्वेश्चन किया है, कमेंट किया है। लेकिन डियर मुझे नहीं मिला, इसीलिए मैं आप यहाँ पर बोल रही हूँ। आप दोबारा रिपीट कर दीजिए, मैं डेफिनेटली उसका आंसर दूँगी। मैंने काफ़ी सर्च किया है, लेकिन मुझे वो नहीं मिल पाया। कभी कभी यूट्यूब की वजह से भी हमें कुछ जो हमारे कमेंट है वो हाइड हो जाते हैं, हमारे सब्सक्राइबर के, हमें नहीं मिल पाते। तो आप उसको दोबारा से रिकमेंड कर दीजिए, तो मुझे मिल जाएगा, तो मैं डेफिनेटली उसका आंसर दे दूँगी, ओके? सोनम आज़ाद, मैम बच्चों की नाइट बोतल फीडिंग को कैसे स्टॉप करवाएं? दिन को तो मेरी बेटी ग्लास से पी लेती है, बट रात को भी 2-3 बार बोतल चाहिए। मैं ऐसे क्या करूं कि वो रात को भी साउंड स्लीप सो जाए? 2 साल की हो गई है। डियर देखिए, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बच्चों की बोतल रिमूव कराने की। दिन में अगर आपकी बच्ची गिलास से पी लेती है, मीन्स रात में भी आप उसको पिला सकती हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा अपने आप को टफ और स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा कि आप बच्चे को जब लास्ट में सोने वाला होता है कि अब वो सो ही जाएगा, क्योंकि हम क्या करते हैं स्टार्टिंग से ही बच्चे को गंदी आदत डाल देते हैं कि बच्चा जब भी उठे उसे तभी बोतल बना के दूध दे दो। नहीं, इससे बच्चे की आदत बिगड़ी रहेगी और आप कभी भी कंफर्टेबल नहीं हो पाएंगी। बच्चे को जब भी आप सुला रहे हो तभी आप उसका पेट भर दीजिए। फिर रात में आप जब भी बच्चा कुछ कहता है तो उसे घूंट भर पानी दे दो, या फिर अपना थोड़ा बहुत अपना ब्रेस्ट फीड करा सकती हो, ठीक है? लेकिन रात में बिल्कुल मिडनाइट में कभी 11 बजे या 12 बजे या 3 बजे आप उठ के दूध दे रहे हो, ये बच्चे की आदत को ख़राब करेगा, ठीक है? तो इसलिए ये आदत कभी मत डालो बच्चों को। जब भी आप बच्चे को, अब आप क्या कर सकती हैं कि जब बच्चा आपका लास्ट सोने जाने वाला होता है तभी आप उसे गिलास से दूध पिलाएं, ठीक है? गिलास से ही दूध पिलाएं। फिर जब बच्चा सो जाए तो आप बिल्कुल भी बोतल उसको ना दें। उसकी जगह आप, बच्चा दूध मांग रहा है या तो 2-3 दिन बच्चा आपको परेशान करेगा और आपको भी अच्छा नहीं लगेगा, तो आप उसे पानी दे दीजिए उस टाइम। गिलास से ही 1-2 घूंट पानी पिएगा भी नहीं, हो सकता है, या पी भी लेगा 1-2 घूंट, ठीक है? तो आप वो पानी दे दीजिए। लेकिन रात में आप बिल्कुल, ये आपको करना पड़ेगा, स्ट्रिक्ट बनना पड़ेगा, नहीं तो बच्चे 2 से 3 साल का हो जाएगा और उसे बोतल की आदत नहीं छूट पाएगी और रात में वो उठ उठ के पानी मांगेगा।
बच्चा रोएगा भी कोई बात नहीं, आधे घंटा 1 घंटा रोएगा भी, लेकिन उस टाइम आप हफ्ते भर परेशान बोलोगी, लेकिन आने वाले टाइम के लिए बच्चे की भी आदत छूट जाएगी और आपको भी दिक्कत नहीं होगी। मैंने अपनी बेबी को रात में दूध पिलाने की कोई आदत नहीं डाली। मैं हमेशा जब भी वो लास्ट सोती है उसी टाइम उसे दूध पिला देती, उसके बाद रात में नहीं। मुझे भी परेशानी हुई थी, लेकिन अब नहीं, अब वो ना मांगती है, और कभी ऐसा कुछ होता भी तो मैं 1 या 2 घूंट से पानी पिला देती हूँ, वो उसमें सो जाएगी। ठीक है, तो आप ऐसा करिए, बिल्कुल मत दीजिए, थोड़े स्ट्रिक्ट हो जाइए। 1-2 दिन बच्चा परेशान करेगा, फिर उसको हैबिट में आ जाएगी। ठीक, तो इस तरीके से आप उसकी बॉटल को बिल्कुल छुड़वा सकती हैं। बॉटल अगर आप दे भी रहे हो उसको, तो उस पर आप कुछ भी ऐसा बिटर सब्सटेंस, कुछ कड़वी चीज़ लगा लो कि वो मुंह में देगा और उसको तुरंत छोड़ देगा। बॉटल की निप्पल पर कुछ कड़वा सा ऐसा कुछ लगा लीजिए सॉल्यूशन, कि वो मुंह में दे और उसको छोड़ दे। 1-2 बार आप ऐसे कर दोगे, उसे समझ में आ जाएगी ये कड़वा है, वो पिएगा ही नहीं उसको। ठीक है, ऐसा आप कर सकती हैं। तो ये आज मेरे कमेंट्स थे। आई होप मैंने आपके कमेंट्स की रिप्लाई ठीक से दे दिए हूँ। तो उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो अपना प्यार बनाए रखिए। लव यू, टेक केयर, बाय बाय।